टूटा एक परिंदा ऐसे टूटा कि फिर जुड़ ना पाया। ओ लूटा लूटा किसने उसको। दोस्तों आज हमारा पेड़ लगाने का 12वां दिन है। अगर आप भी चाहते हैं आपके नाम का पेड़ लगे तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अपना नाम कमेंट में लिखिए। ये पेड़ ओम के नाम से, ये पेड़ संजय की तरफ से, ये पेड़ प्रियंका की तरफ से, ये पेड़ मुनमुन की तरफ से, ये पेड़ सत्यम की तरफ से।